Friends, before we start the program, I would like to recite one word expressed by our beloved Sadhguruji, late Sri Kemkaji. There is no word which is not a mantra. Similarly, there is no herb which is not medicine. And he has compared it to occupying. There is no point in the body which is not an occupying. Only thing is, we should know about its potential. How to convert an activity into accomplishment. That is the knowledge about these occupants, the conductors, the stimulators, which are spread all over the body. The stimulating points, awareness, knowledge is the essence of acupressure. And our faculty, Professor Chanchalji, is a guru who knows the potentiator of every cell of the body. That's why she is able to convince us, give clarity on all the occupants, its potential. Swami Vivekananda has said, potentially every human being is divine, but we have to dig out the potential. Similarly, you know, in acupressure science, we should be aware of, you know, which points will influence which part of the body. That is the essence. I am sure all of you will enjoy the session, because the, you know, faculty is none other than our you know, most popular potential you know, upcoming faculty of our Samstan, Professor Chanchalji. I don't want to take much of your time. And you know, till then, I'll hand over the session to Professor Chanchalji for third day's session of Understanding Dr. Wohl. Over to Professor Chanchalji. Thank you, friends. Thank you so much, sir. Thank you, Ishan. Welcome everyone in the third session of EAV, Electroacupuncture, according to Dr. Wohl. So, what we have covered till now, we have already seen EAV speaks about 9 tissue meridians, and it also speaks about 12 TCM meridians, which are redefined according to Dr. Wohl. Okay, so out of these 9 tissue meridians, which we started 2 weeks back, we have already done LY, that is lymph tissue meridian. Okay, so I'll proceed after lymph meridian. So the next meridian which I'll be covering today is ND meridian. ND meridian. What is ND meridian? This is second tissue meridian discovered and explained by Dr. Wohl. This is the second most important tissue meridian. Which one is the most important tissue meridian? Which one is the most important tissue meridian? Put it in the chat box. LY. LY की जो मेरिडियन है ये सबसे इंपॉर्टेंट टिश्यू मेरिडियन में एक्सप्लेन की गई है, एंड द सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट टिश्यू मेरिडियन एक्सप्लेन बाय डॉक्टर वॉल इज एनडी मेरिडियन. व्हाट इज दिस एनडी मेरिडियन? दिस एनडी मेरिडियन इज ऑल्सो कॉल्ड, द फुल फॉर्म इज नर्व डीजेनरेशन मेरिडियन. दिस मेरिडियन is
ऑल्सो कॉल्ड ग्रे डीजेनरेशन मेरिडियन एंड ऑल्सो नोन एज मेनिंजेस सिस्टम मेनिंजेस सिस्टम मेरिडियन. सो दो और नाम है इसी टिश्यू मेरिडियन के. फुल फॉर्म क्या हो गया? नर्व डीजनरेशन मेरिडियन. इसी इसको अगर आपने समझ लिया ना नर्व डीजनरेशन, तभी बात पूरी समझ में आ गई कि व्हाट इज दिस मेरिडियन डूइंग. सो नर्व इज अ पार्ट ऑफ द नर्वस सिस्टम. डीजनरेशन मींस कहीं ना कहीं डीके डीजनरेशन हो रहा है, खत्म हो रहा है उस मेरिडियन. यानी कि अगर ये समझ में आ गई आपको बात कि कहीं भी न्यूरो की प्रॉब्लम होगी, इन वन वर्ड इफ यू राइट डाउन कि न्यूरो प्रॉब्लम, एनी ऑफ द न्यूरो प्रॉब्लम, तुरंत ध्यान किस पर जाएगा? एनडीके मेरिडियन पर. सो फॉर एनी टाइप ऑफ न्यूरो प्रॉब्लम चूज एनडी मेरिडियन. ये छोटी छोटी बातें हैं जो एकदम पूरा अंदर घुसा लीजिए, फिट हो जानी चाहिए बिल्कुल. सो दिस मेरिडियन इज ऑल्सो कॉल्ड ग्रे डीजनरेशन मेरिडियन. व्हाई इज दिस कॉल्ड ग्रे डीजनरेशन मेरिडियन? क्योंकि दो टर्म है जब हम नर्व्स की बात करते हैं, तो एक है व्हाइट मैटर और एक है ग्रे मैटर, है ना. सो जो ग्रे मैटर है एक्चुअली, अभी हम आएंगे उसमें जब हम नर्व को देखेंगे. सो दिस पार्ट एक्चुअली फॉर्म्स द ग्रे मैटर. व्हाई ग्रे? क्योंकि ये वाला जो पार्ट है अगर ये डेंसली पैक्ड है तो वहां पर एरिया थोड़ा सा डार्कर दिखता है. दैट इज व्हाई वी कॉल इट ग्रे मैटर. दिस पार्ट इज कॉल्ड द ग्रे मैटर. ठीक है. सो दैट इज व्हाई दिस मेरिडियन इज आल्सो कॉल्ड ग्रे डीजनरेशन मेरिडियन एंड इट इज आल्सो कॉल्ड मेनिंजेस सिस्टम मेरिडियन. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मेनिंजेस? पुट इट इन द चैट बॉक्स. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मेनिंजेस? व्हिच पार्ट ऑफ द बॉडी इज मेनिंजेस? एवरीवन शुड ट्राई एट लीस्ट. नो दैट इज इंटरेक्शन, अदरवाइज इट वुड बी ओनली वन वे. आई विल स्पीक एंड यू विल लिसन एंड देन यू विल फील स्लीपी आफ्टर 45 मिनट्स. सो पुट इट इन द चैट बॉक्स. कवरिंग ऑफ ब्रेन. ग्रेट. सो कवरिंग ऑफ ब्रेन इज कॉल्ड मेनिंजेस. सो मेनिंजेस सिस्टम मेरिडियन यानी कहीं ना कहीं ये ब्रेन के मेम्ब्रेन्स को भी कवर करती है. ठीक है. सो दिस एनडी मेरिडियन, एनडी की जो मेरिडियंस हैं, ये ग्रे मैटर को भी ट्रीट करेंगी, ये मेरिडियन जो है वो नर्व को भी ट्रीट करेंगी, ये मेरिडियंस जो है वो ब्रेन की कवरिंग को भी ट्रीट करेंगी, यानी कि आपके नर्वस सिस्टम को ट्रीट करेंगी. सो वॉट इज दिस नर्वस सिस्टम? वॉट इज नर्वस सिस्टम? बॉडी में बहुत सारे सिस्टम्स हैं. देर आर मेनी सिस्टम्स इन द बॉडी. फॉर एग्जाम्पल द रेस्पिरेटरी सिस्टम, द एक्सपिरेटरी सिस्टम, द एंडोक्राइन सिस्टम, मस्कुलर सिस्टम, स्केलेटल सिस्टम, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत सारे सिस्टम है ना. सिमिलरली यू हैव नर्वस सिस्टम इन द बॉडी. आई शो यू वन ब्यूटिफुल चार्ट. इसे आप या तो रख लेना, स्क्रीन शॉट ले लेना, या इसे नोट डाउन कर लेना इन योर कॉपी, बिकॉज दिस इज अ वेरी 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 इंपॉर्टेंट चार्ट which tells you about the whole nervous system. Okay, so nervous system kya hai? Nervous system wo system hai jiske do part hai. There are two parts of nervous system. What are the two parts of nervous system? One is central nervous system and one is peripheral nervous system. Central kisko bolte hain? Jaise central government. What is the meaning of central government? Jo ek jagah hai which is controlling everything all around. So that is central, hai na. So similarly, we have a central nervous system. पूरी बॉडी का सेंटर में जो नर्वस सिस्टम है ना, ऐसे याद रखना है, पूरी बॉडी के जो सेंटर में है, that is central nervous system. What is in the center of the body? Median line में बॉडी को बीचों बीच ऐसे वर्टिकली अगर काट दें, so what will you get? What is in the center of the body? There is brain and there is a spinal cord, isn't it? So brain and spinal cord are forming the central nervous system. ये याद रहेगा. इसमें तो कुछ कॉपी करने का या नहीं याद रहने का कुछ नहीं. So two parts I said, one is the central nervous system and one is peripheral nervous system, jo periphery mein hoga. Central nervous system has two parts, the brain and the spinal cord, because that is the center of the body. Now what is peripheral nervous system? See, the peripheral nervous system consists of again two parts. One is motor neuron and one is sensory neuron. Ye word aapne kabhi na kabhi suna hoga, motor and sensory. So what is motor? याद कैसे रखेंगे? मोटर न्यूरॉन क्या होते हैं एंड सेंसरी न्यूरॉन क्या होते हैं? What is motor neuron? Which central nervous system to muscle? यानी central nervous system से muscle की तरफ जब आ रहे हैं ना. अच्छा, इसको याद रखने का एक तरीका है, अगर आप सेंसरी को याद रख लोगे
तो आपको मोटर अपने आप याद हो जाएगा. हाउ टू रिमेम्बर सेंसरी? सेंसरी इज द कनेक्शन ऑफ द सेंसेस विद द सेंट्रल नर्वस सिस्टम. यू गॉट माई पॉइंट? फ्रॉम द सेंसरी ऑर्गन्स, दैट मीन्स वेर एवर यू आर गेटिंग द सेंसेस. फॉर एग्जाम्पल, दिस इज द एरिया. इफ आई पिंच इट, if I pinch it, then the sensation is going from here to brain or brain to here. कहाँ से कहाँ जा रहे? If I pinch it, then the sensation is first going from here to the brain, right? Everyone agrees? So this is what sensory. Opposite क्या हो जाएगा? Motor. Motor क्या है? वहां से चलेगी तो motor चलेगी. ऐसे याद रखेंगे, है ना? Layman की तरह याद रखना है. नहीं तो सब कुछ भूल जाएंगे. दो दिन के बाद में सोचेंगे सेंसरी क्या था, मोटर क्या था. सो द सेंसेशन विच इज गोइंग फ्रॉम द ऑर्गन्स टू द ब्रेन इज सेंसरी, एंड द ऑपोजिट दैट मींस फ्रॉम द नर्वस सिस्टम विच इज कमिंग टू द सेंसुअल एरिया वेर एवर यू आर गेटिंग द सेंसेस ऑल ओवर द बॉडी, दैट इज मोटर न्यूरोन. सो दिस मोटर न्यूरोन हैज अगेन बीन डिवाइडेड इन टू टू पार्ट. वॉट आर द टू पार्ट? One is somatic nervous system and another one is autonomic nervous system. Why I'm talking about this nervous system so much in detail? The reason being, when you will read about NDK meridian, you will get points of autonomic nervous system. You will get points of sympathetic nervous system. Then you will have that understanding ki, okay, this is autonomic nervous system. So this is where it is treating the body. Agar yehi nahi pata hai, autonomic nervous system kya hota hai, aap uska point use kaise karoge? Fir kya hoga? आप कस्टमर बनकर दवा की दुकान पे खड़े होंगे प्रोटोकॉल पूछने के लिए कि अच्छा ये बीमारी है, इसका प्रोटोकॉल बता दीजिए. दिस इज व्हाट वी आर डूइंग, इजंट इट? सो वी नीड टू अंडरस्टैंड व्हाट आर वी ट्रीटिंग एंड हाउ आर वी ट्रीटिंग. सो इफ वी अंडरस्टैंड दीज वर्ड्स, द टर्मिनोलॉजीज, देन यू कैन चूज द पॉइंट योरसेल्फ. ओके, सो द सोमैटिक नर्वस सिस्टम इज एक्चुअली कंट्रोलिंग द वॉलंटरी मूवमेंट. वॉलंटरी मीन्स विच इज अंडर योर विल. And the other one, which is involuntary, involuntary responses को जो system control करेगा, it is two of two types. One is sympathetic and one is parasympathetic. ये terminology भी आपने कभी ना कभी सुनी होगी कि sympathetic nervous system, parasympathetic nervous system. देखिए ऐसे याद रखिए, sympathetic nervous system वो part है आपके nervous system का जो हमेशा आपके emergency में काम आएगा. अब सोच लो इमरजेंसी में क्या क्या चीजें चाहिए होती है. इमरजेंसी में प्यास लगती है, इमरजेंसी में पैल्पिटेशन बढ़ जाता है, इमरजेंसी में हार्ट रेट बढ़ जाएगी, इमरजेंसी में पसीना आने लग जाएगा, इमरजेंसी में आई के प्यूपिल डायलेट हो जाएगा, इजंट इट? इमरजेंसी में मोशन भी पास हो जाता है. सो ये जो रिएक्शंस हैं, ये जो रिस्पॉन्सेज हैं, विच पार्ट ऑफ नर्वस सिस्टम कंट्रोल्स दैट? सिंपैथेटिक. इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा? पैरासिंपैथेटिक. ऐसे याद रखना, सिंपैथेटिक को याद रखोगे तो पैरासिंपैथेटिक अपने आप याद हो जाएगा. सो व्हाट डिड वी अंडरस्टैंड फ्रॉम द स्टार्ट इज देयर आर टू पार्ट्स ऑफ नर्वस सिस्टम. हाउ मेनी पार्ट्स ऑफ नर्वस सिस्टम आर देयर? टू पार्ट्स. वन इज द सेंट्रल पार्ट एंड वन इज द पेरिफेरल पार्ट. ये क्लियर है सबको? ओके, सेंट्रल पार्ट में कौन सा है? ब्रेन एंड स्पाइन. ये क्लियर है? पेरिफेरल पार्ट में कौन सा पार्ट है? पेरिफेरल में अगेन वी हैव टू पार्ट्स, वन इज मोटर नर्व एंड वन इज सेंसरी नर्व. ओके, विच अल्टीमेटली द मोटर न्यूरॉन्स आर अल्टीमेटली डिवाइडेड इनटू टू टाइप्स ऑफ नर्वस सिस्टम. वन इज सिंपैथेटिक एंड वन इज पैरासिंपैथेटिक. सिंपैथेटिक कौन सा पार्ट है? सिंपैथेटिक वो नर्वस सिस्टम का पार्ट है जो हमेशा हमें इमरजेंसी के लिए रेडी करेगा, दैट इज सिंपैथेटिक. ये बात सबको समझ में आई? क्लियर है? ओके, so now this nervous system, जो ने division देखा ना, ये तो nervous system था. so nervous system किससे मिलकर बना है? the basic unit of nervous system is nerve. आप बोलोगे neuron, but actually आप याद रखो कि nerve से ही nervous system बना है. अगर nerves को आपने body में देखा, so ये nerves कैसे दिखाई देंगे? ये nerve कुछ कुछ इस तरीके से दिखाई देंगे. ये nerves है, ठीक है? So you can see the central nervous system ka part. This is the brain. This is the spinal cord. So brain and spinal cord together is forming the CNS. CNS means central nervous system. And rest, ye jo aapko baaki ke dikh rahe hain, ye sab kya? Ye kya? Ye peripheral nervous system. If I ask you, if you open up the body, will you be able to see nervous system? Nerves dikhai denge? Just put it in the chat box, yes or no?
दूसरों का रिस्पॉन्स देखकर अपने रिस्पॉन्स को चेंज नहीं करना है. वॉट एवर यू फील यू पुट दैट. द आंसर इज यस. यू विल सी द नर्व्स. नर्व्स आर नॉट इनविजिबल पार्ट ऑफ द बॉडी. जैसे आपने सफेद रंग का स्टिचिंग का धागा देखा है ना, स्टिचिंग में जो व्हाइट थ्रेड यूज करते हैं, दैट थ्रेड इज एक्चुअली द टाइप ऑफ स्ट्रक्चर विच यू विल सी इफ यू ओपन अप द बॉडी टू सी द नर्व्स. सो नर्व्स आर फिजिकल एंटिटीज विच आर विजिबल टू द आईज. नाउ टेल मी वन मोर आंसर. ये बहुत अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के क्वेश्चन है कि नर्व्स आर हॉलो स्ट्रक्चर और सॉलिड स्ट्रक्चर. नर्व्स आर सॉलिड स्ट्रक्चर और हॉलो स्ट्रक्चर. सो नर्व्स आर सॉलिड स्ट्रक्चर, रिमेंबर दिस. ठीक है, ये पाइप की तरह नहीं है जो आपको बाहर से दिखाई देते हैं. जो आप बोल रहे हो कि बॉडी के बाहर से भी हमें नर्व दिखाई देंगे, बाहर से नर्व नहीं दिखाई देंगी आपको. बाहर से जो दिखाई देती है ग्रीनिश, जो आपको यहाँ पर वेसल्स दिखाई देती है, दीज आर ब्लड वेसल्स, दीज आर नॉट नर्व्स. आपके बॉडी में जो बॉडी को खोलते हैं, अंदर मसल्स के अंदर खोजोगे तब कहीं एम्बेडेड स्ट्रक्चर, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिखेगा. दोज आर नर्व्स. नर्व्स आर सॉलिड स्ट्रक्चर विच आर प्रेजेंट इनसाइड द बॉडी विच इज टेकिंग द स्टिमुलस टू एंड फ्रो. यानी अंदर ले जा रहे हैं और बाहर लेकर आ रहे हैं इम्पल्स को. दोज आर नर्व्स. ओके, आई शो यू वन वेरी ब्यूटिफुल स्ट्रक्चर, बट बिफोर दैट आई टेल यू वन मोर थिंग. जब हम ये बात करते हैं कि नर्व जो है दीज इनकी यूनिट क्या है, नर्वस सिस्टम की यूनिट क्या है, ये आई थिंक यहाँ पर प्रेजेंट सबको पता होगा. व्हाट इज अ यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम? न्यूरॉन. ग्रेट. सो द यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम इज न्यूरॉन. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ न्यूरॉन? सो इफ आई एम शोइंग यू कि दिस इज ब्रेन, दिस इज स्पाइनल कॉर्ड, और उससे निकलने वाली ये नर्व्स हैं, ये सारी जो है ये नर्व है. ब्रेन से भी निकल रही है, स्पाइन से भी निकल रही है. सो इफ आई टेक आउट वन नर्व, यहाँ से मैंने एक नर्व उठा ली, तो आपको क्या दिखा? ये स्ट्रक्चर ऐसा दिखेगा, है ना? ये नर्व है. अब ये सॉलिड है, आप बोलोगे ये तो आपने हॉलो ड्रॉ कर दी, लेट मी कलर इट. सो दिस इज अ सॉलिड स्ट्रक्चर. अब इस नर्व को अगर मैं जूम करूं, यहां से मैं जूम करके आपको एक पार्ट दिखाऊं, सो इट मे लुक लाइक दिस. Now what I am drawing? I am drawing small, small structure like this. ये ना मैं बहुत सिंप्लीफाई करके बता रही हूँ, मतलब simplest of the explanation which I am giving you, but just for your understanding. So ये क्या है? ये small, small structures हैं जो मिलकर क्या बना रहे हैं? एक nerve को बना रहे हैं. जैसे छोटी छोटी vertebrae आपस में मिलकर क्या बनाती है? Spine बनाती है. So when you talk about spine, spinal column, when you're talking about, then you are actually, you have the vertebrae which are arranged one on the other. Similarly, there are small, small structures which are present one on the other and they are forming the nerve. So each unit is called neuron. This is one neuron. अब इसके ऊपर बहुत सारे structure हैं, कुछ sheath present होती है, covering present होती है, जिसके कारण ये इकट्ठा एक यूनिट की तरह काम करता है. बट ईच नर्व इज मेड अप ऑफ मेनी न्यूरॉन. ये आपको क्लैरिटी के लिए पता होना चाहिए. तो हाउ डज दिस न्यूरॉन लुक लाइक? ये न्यूरॉन कैसा दिखता है? तो आपने कभी स्कूल डेज में पढ़ा होगा या कभी बीएचपी की क्लासेस अटेंड की होंगी, तब आपने देखा होगा दैट दिस न्यूरॉन लुक्स लाइक दिस. So this is how a neuron looks like. It's a rough diagram which I am drawing. और इसके ऊपर कुछ ऐसे structure present. So and there is a sheath on present on it. So this is a structure, very rough diagram of neuron. Now, what is this neuron doing? This neuron is getting the impulse, and this impulse is traveling through the rod-like structure and then coming out and then moving on to the next neuron. है ना? इसी को हमने क्या draw किया? ऐसे ये draw किया. So this is neuron.
Now, if I show you the actual, how actually it looks like, then you'll be surprised. ये three bond जो है, ये आपका कैसा दिखता है? Can you all see the screen? I think it is still sharing. Yes. So this is your neuron. This is a single neuron. So ये ऊपर के जो structure हैं, these are the dendrites, जो उससे निकल रहे हैं, fine structures. So this is a इसके अंदर होता है हमारा सेल बॉडी, ठीक है? और इसके ये वाला जो पार्ट है, दिस इज कॉल्ड द होल, दिस कवरिंग इज कॉल्ड माइलिन शीथ. ओके, सो जब बहुत बार सुना होगा ना, माइलिन शीथ की प्रॉब्लम हो गई, माइलिन शीथ वहां से हट गई जिसके कारण वहां पर प्रॉब्लम हो रही है. सो दीज आर, दिस इज एक्चुअली द माइलिन शीथ. अगर माइलिन शीथ अंदर से हटा दें इस तरीके से, ऊपर से, इफ आई रिमूव द माइलिन शीथ, then this is what you will get. So the rod like structure which you are getting inside is actually the axon, which is conducting the impulse. Okay, and these are actually another type of cells which are present on the axon, which is called Schwann cell. Itna detail mein jaane ki zarurat nahi hai, bas aap abhi ye samajh ke rakho ki what are these structures, kyunki ye bahut important hai agar aapko nerve and neurological problems ko samajhna hai. Theek hai, so अंदर ये क्या है, ये एक न्यूक्लियस होता है विच इज प्रेजेंट इनसाइड द सेल बॉडी. सो अपर स्ट्रक्चर, देयर इज एन अपर स्ट्रक्चर एंड देयर इज अ रॉड लाइक स्ट्रक्चर. ऑन द रॉड लाइक स्ट्रक्चर देयर इज अ कवरिंग विच इज कॉल्ड द माइलिन शीथ एंड द एंड पार्ट ऑफ इट इज कॉल्ड द साइनेप्स. साइनेप्स इज एक्चुअली द लोकेशन वेयर द टू नर्व्स, टू न्यूरॉन्स आर अटैचिंग टू ईच अदर. ये बेसिक एक बात है, ये हमें पता होनी चाहिए. इज इट क्लियर टू एवरीवन? If neuron is clear to everyone, we'll proceed to the Dr. Wall wala part. Okay, so now you know what is nervous system, what is nerve, what is neuron. Okay, now we proceed to the points of ND meridian. Now, what are the point, different points of ND meridian? So these points are all given in Treatise 3. Treatise 3 is a very beautiful book written by Mata Prasad ji Khemka, and elaboration of explanation of each and every point is there very beautifully, but still I'll write it down for you in brief so that you have all the points in one place. What are these points doing? So first point, pehli baat aapko kya yaad rakhni hai ki ND ki jo meridian hai, how many points are there in ND ki meridian? So three meridians which I would like to cover today, I hope I cover. If not, then lesser than that, but three meridians like ND, AD, OR, all the three meridians are very beautiful meridians because these are very short meridians. In meridians ko pyar karne ka aapka ek hi sabse bada reason hoga, choti choti meridian hai, isse point bahut kam hai, isliye yaad rakhna bahut easy hai, ise use karna bhi bahut easy hai. To ND ki meridian mein sirf aur sirf 8 hi point hai, खाली 8 पॉइंट्स पर काम करना है. यानी नर्व की कोई भी प्रॉब्लम हो, न्यूरो कोई भी प्रॉब्लम हो, हाउ मेनी पॉइंट्स टू चूज फ्रॉम, जितने कम पॉइंट होंगे उतने कम से चूज करना पड़ेगा ना, तो आपका काम उतना ही सिंपल हो जाएगा. सो एनटी की मेरिडियन में सिर्फ 8 पॉइंट है, तो 8 पॉइंट के अंदर से ही आपको खोजना है कि कौन सा पॉइंट यूज करना है. इसमें सीएमपी कितने है? सीएमपी बड़े मजेदार है यहाँ पर, क्योंकि सीएमपी ऑफ एनडी मेरिडियन आर 3, ये याद रखना है. 3 सीएमपी है, दिस इज द ओनली मेरिडियन जिसमें इतने सारे सीएमपीज हैं, इतने सारे प्राइम मिनिस्टर एक संग एक ही जगह पर है, ठीक है? सो कौन कौन से सीएमपी है यहाँ पर? 1 सीएमपी हियर इज ND1B, ये एक सीएमपी है. सेकेंड सीएमपी हियर इज ND3A एंड थर्ड सीएमपी हियर इज ND4. अगर ये नाम या न भी याद रहे तो बस इतना याद रखिए कि 3 सीएमपी, इतना तो याद रहेगा, ठीक है? सो व्हाट आर द डिफरेंट पॉइंट्स एंड व्हाट आर दे डूइंग इन एनडी मेरिडियन? पहला पॉइंट इज ND1.
ND1. What is this point doing? ND1 is a very important point. एक चीज अगर आपको याद है, जब हमने क्लास फर्स्ट डे शुरू की थी तब हमने बोला था कि बॉडी को अगर डिवाइड करें इनटू डिफरेंट पार्ट्स, डिफरेंट एरियाज, देन नीचे के एरिया के लिए कौन सा पॉइंट यूज होता है? यूजुअली सी देर आर एक्सेप्शंस, बट मोस्टली याद रखने के लिए क्या याद रखना, नीचे के पार्ट के लिए कौन सा नंबर पॉइंट यूज होगा? 1 नंबर. बीच वाले पार्ट के लिए मोस्टली कौन सा पॉइंट यूज होता है? 2 नंबर. और ऊपर के पार्ट के लिए कौन सा पॉइंट यूज होता है? इट इज 3, है ना, 1, 2, 3. इस तरीके से डॉक्टर वॉल के पॉइंट्स जाते हैं. सो ND1 इज अ पॉइंट विच इज फॉर लोअर एक्सट्रीमिटीज, एक्सट्रीमिटीज, EXTREMITIES, लोअर एक्सट्रीमिटीज. इसके संग एक चीज याद रखिएगा, लोअर एक्सट्रीमिटीज के लिए, लोअर एक्सट्रीमिटीज की प्रॉब्लम क्या होंगी? लोअर एक्सट्रीमिटी की प्रॉब्लम होंगी जैसे डायफ्राम के नीचे से कोई भी नर्व की प्रॉब्लम है, एनी प्रॉब्लम विच इज बिलो द डायफ्राम. सो दिस इज द डायफ्राम का एरिया, है ना. सो डायफ्राम के नीचे का एरिया कौन सा आ गया? मोस्टली ये लंबर, एंड देन द सैक्रल एरिया एंड द कॉक्सिक्स एरिया. पीछे की स्पाइन की तरफ से अगर हम देखें तो लंबर, सैक्रल एंड कॉक्सिक्स के एरिया से जो भी नर्व निकल रही है, दीज आर सप्लाइंग दी एब्डोमेन एंड लोअर एब्डोमेन एंड दी लेग्स. सो लेग्स को सप्लाई करने वाली ये मेनली नर्व्स हैं. सो कोई भी पैर की नर्व की प्रॉब्लम है, न्यूरोपैथी हो गई समझ लो किसी को, तो आप कौन सा पॉइंट यूज करोगे? एनडी का 1 नंबर पॉइंट. अगर लंबो सैक्रल के एरिया में कोई भी न्यूरो की प्रॉब्लम है तो कौन सा पॉइंट यूज करेंगे? एनडी का 1 नंबर पॉइंट. इजंट इट वेरी सिंपल टू रिमेंबर? सो लोअर एक्सट्रीमिटीज की कुछ भी प्रॉब्लम है या लंबो सैक्रल एरिया में कोई भी प्रॉब्लम है, देन वी विल चूज ND1. बट अलोंग विद ND1, इफ यू चूज ND1 के संग में अगर हम UB61 लेते हैं, देन ये बहुत अच्छा काम करता है. सो यू शुड रिमेंबर दैट ND1 गोज वेल विद UB61. ये कुछ कुछ रेसिपीज हैं जो सर ने ऑलरेडी दे दी है हम लोगों को, है ना. आप ट्रायल करना चाहें तो आप अपने आप ट्राई करके भी नए पॉइंट्स खोज सकते हैं, अदरवाइज जो प्रिपेयर्ड रेसिपीज हैं उसको फॉलो करके देखिए एंड इट गिव्स यू पॉजिटिव रिजल्ट. सो दिस इज अबाउट द पॉइंट ND1. नाउ नेक्स्ट पॉइंट इन एनडी मेरिडियन इज ND1A. ND1A, what is this ND1A doing? ND1A is a very good point for autonomic nervous system. Now I think you understand what is autonomic nervous system, hai na? Here comes the term autonomic nervous system. So autonomic nervous system kiska part tha? Autonomic nervous system was a part of your, see this, autonomic nervous system was a part of your peripheral nervous system. Peripheral nervous system ka ek hissa hai autonomic nervous system ye. So iske liye hamare paas ek alag se point hai, that is your ND1A. Now you understand why did we learn this chart? Because aapko ye samajh mein aana chahiye ki aapke sympathetic ya parasympathetic nervous system mein kuch bhi problem hai तो आप किसका ट्रीटमेंट करोगे? ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम का. और अगर ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम का ट्रीटमेंट करना है, देन विच पॉइंट टू चूज? ND1A. इज इट क्लियर टू एवरीवन? ओके, थैंक यू. सो नेक्स्ट पॉइंट विच इज वेरी इंपॉर्टेंट हियर इज, विच इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ एनडी का चैनल इज ND1B. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. Why this point is very important? Any idea? Why this point is very important? I think everyone should give answer of this. Yes, it is actually the CMP. है ना? So कोई भी nerve की problem हो, whether it is of the lower extremity, middle part, or upper part of the body, or upper extremities, you will always choose a CMP first. And ND1B is a CMP. ठीक है. सो ND1B इज सीएमपी ऑफ एनडी की मेरिडियन, बट अलोंग विद दैट दिस इज ऑल्सो कंट्रोलिंग द
CMP is a control measurement point. We have already covered this. Peripheral nervous system and central nervous system. What does it mean? ये लिखने की जरूरत थी क्या? Peripheral nervous system and central nervous system क्या है? ये तो पूरा nervous system ही है. नर्वस सिस्टम के तो दो पार्ट थे, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम एंड सेंट्रल नर्वस सिस्टम. यानी ND1B इटसेल्फ एक ऐसा पॉइंट है जो पूरे नर्वस सिस्टम का कंट्रोलर है, पूरे नर्वस सिस्टम पर कहीं ना कहीं इफेक्ट डालता है. यानी एक बात भी अगर आपने ये समझ ली कि नर्वस सिस्टम की कुछ भी प्रॉब्लम हो ND1B तो दे ही दो. बस इतनी बात भी अगर आपने समझ ली कि एनडी का सीएमपी लेना ही है कोई भी न्यूरो की प्रॉब्लम में, तो इट इज लाइक एक सेरेडॉन, जो पता है आपको कि ये दवा इस चीज के लिए काम आती ही है. उसी तरीके से नर्व की कोई भी प्रॉब्लम है तो ND1B देना ही है. ठीक है, सो दिस वाज अबाउट ND1B. नाउ अनदर इम्पोर्टेंट पॉइंट ऑफ एनडी की मेरिडियन इज ND1C. सो अभी तक हमने कौन सा देखा? ND1, ND1A, ND1B, नाउ ND1C. What is ND1C doing? ND1C is a very important point for meninges. Meninges are present not only in brain but are also present in spine. Spine में भी अगर आप देखोगे, spinal cord में, तो वहां पर spine पर vertebral column में, तो वहां पर आपको meninges coverings दिखाई देंगी. So ND1C brain या spine में कहीं पर भी meninges की problem है, रिपोर्ट में लेकर आएगा पेशेंट. आप बोलोगे कैसे पता चलेगा ये पॉइंट यूज करना है? आपको नहीं पता चलेगा. कौन बताएगा? पेशेंट बताएगा, उसकी रिपोर्ट्स बताएंगी. वहां पर कहीं लिखा हुआ है कि मेनिंजेस की प्रॉब्लम है, मेनिनजाइटिस हो गया फॉर एग्जांपल. आई एम जस्ट गिविंग यू एन आर्बिट्री एग्जांपल. सो मेनिनजाइटिस अगर हो गया तो मेनिनजाइटिस इज डायरेक्टली अफेक्टिंग मेनिंजेस. सो मेनिंजेस के लिए क्या पॉइंट आपके पास? ND1C. ठीक है, सो दिस इज ND1C. Then you have ND का टू नंबर पॉइंट. ND पहले क्या था? ND का वन नंबर पॉइंट. ND1 के अंडर में आपके पास कौन कौन से थे? ND1A, ND1B, ND1C. ठीक है, उसके बाद क्या है आपके पास? ND2 नंबर पॉइंट. सो ND2, विच पार्ट ऑफ द बॉडी डू यू थिंक इट वुड कवर? Which part? Middle. Very good. So ND2 is actually a point which will take care of thoracic area. Middle part है ना? ये कौन सा हिस्सा है? Thoracic area. ऊपर वाला क्या है? Cervical. बीच वाला क्या है? Thoracic. और उसके diaphragm के नीचे के part से क्या है? Lumbar, sacral, ये सब शुरू हो गए. So thoracic spine में कहीं भी problem है, बीच में chest के पीछे बीचों बीच कहीं पर कोई नर्व की प्रॉब्लम हो रही है, या एक्सट्रीमिटीज में, अपर एक्सट्रीमिटीज में कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो आप कौन से पॉइंट को चूज करोगे? एनडी का टू नंबर पॉइंट को चूज करेंगे. ठीक है, सो दिस इज फॉर थोरेसिक एरिया एंड आल्सो फॉर सर्वाइकल. इट्स नॉट सर्विकल, इट इज सर्वाइकल. प्रोनाउंस वैसे ही करेंगे. सर्वाइकल का एरिया की, सर्वाइकल स्पाइन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है एनडी का टू नंबर पॉइंट. बट रिमेंबर, वेन एवर यू आर यूजिंग दिस पॉइंट, इट गोज वेरी वेल विद SI6. जैसे आपके लोअर पार्ट के लिए कौन सा पॉइंट था? यूबी का 61 है ना, उसी तरीके से मिडिल पार्ट के लिए कौन सा पॉइंट है? SI6. याद रखना चाहिए. सो SI6 प्लस ND2. थर्ड नेक्स्ट पॉइंट इज ND का थ्री नंबर पॉइंट, ND3. ND3 इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट फॉर ब्रेन स्टेम एंड सेरिब्रम. ब्रेन स्टेम एंड सेरिब्रम यानी ऊपर की तरफ आ जाइए. ND1 नीचे का, बीच का ND2 एंड ऊपर का जो है ND3. सो फेस नहीं बोलकर अगर हम इसे बोले हेड, पूरे हेड के लिए, बिकॉज फेस पर नर्व बहुत कम है. हेड एरिया में तो देखिए पूरा ब्रेन है आपका. सो ब्रेन के एरिया के लिए जो भी नर्व की प्रॉब्लम होगी, आप उसमें अगर ले मैन की तरह सोचिए तो ND3 इज अ वेरी गुड पॉइंट. ब्रेन स्टेम कौन सा? ब्रेन स्टेम इज अ बैक पार्ट ऑफ द ब्रेन.
पीछे का जो हिस्सा है ना, इसको हम अगर अपना हाथ हथेली इस तरीके से रखेंगे, सो दिस इज योर ब्रेन स्टेम। सेरिब्रम कौन सा है? ये सामने का जो हिस्सा ऐसे पकड़ेंगे तो ये क्या है? सेरिब्रम। पीछे ये यहाँ पर पकड़ेंगे तो क्या है? दिस इज सेरिबेलम। ठीक है, सो क्या याद रखना है? सेरिब्रम एंड ब्रेन स्टेम, ये दोनों के लिए कौन सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है? ND3। ND3 इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट फॉर अपर के, अपर पार्ट के लिए, ब्रेन के हिस्से के लिए। उसी तरीके से ND3A, ND3A को मैं एक बार ओमिट कर रही हूँ बिकॉज दिस इज थोड़ा सा डिटेल हो जाएगा, बट लेट अस गो टू ND4। ND4 इज अगेन अ CMP, है ना? ND3A इज ऑल्सो CMP, यस यू आर करेक्ट। ND4 इज अगेन CMP एंड दिस CMP इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल क्रेनियल नर्व्स। ना ये एक नई टर्म है, क्रेनियल नर्व्स। सुना आप में से 90% लोगों ने सुना होगा क्रेनियल नर्व्स के बारे में, बट वॉट इज दिस क्रेनियल नर्व, वॉट आर दीज क्रेनियल नर्व्स? एनडी, रिमेंबर ND4 इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट फॉर ऑल क्रेनियल नर्व्स। क्रेनियल नर्व से रिलेटेड कुछ भी अगर प्रॉब्लम आएगी तो हम किसको चूज करेंगे? ND4। तो ND4 जो है ये क्रेनियल नर्व्स को कंट्रोल कर रहा है, यानी कि what does it mean? What are these cranial nerves? So this is again a very beautiful picture, very important and very beautiful diagram which shows all the cranial nerves. ठीक है, total कितनी है यहाँ पर? 12 cranial nerves है, 12 pair, 12 pair of cranial nerves होती है, जिसमें से अगर आप यहाँ से देखना शुरू करो, so olfactory, then optic, oculomotor, trochlear, trigeminal, abducens, फेशियल, वेस्टिब्यूलो, कॉक्लियर, ग्लॉसोफेरिंजियल, वेगस, एक्सेसरी एंड हाइपोग्लॉसल। सो दीज आर द 12 नर्व्स। सबके नाम अगर न भी याद हो ना तो खाली अगर पढ़ के छोड़ देना और ये सोच लेना कि ये ब्रेन से निकलने वाली नर्व है, ये स्पाइन से निकलने वाली नर्व नहीं है, ये क्रेनियम से निकलती है, दैट इज वाई दे आर कॉल्ड क्रेनियल नर्व्स, क्रेनियल, जो कि ब्रेन के हिस्से से निकलती है। सी दिस इज ब्रेन का हिस्सा, ये पूरा क्या है? ये ब्रेन का हिस्सा है। ठीक है, और ब्रेन के हिस्से में भी कहां कहां से निकल रही है, दैट इज व्हाई दिस डायग्राम इज अ वेरी ब्यूटीफुल डायग्राम, बिकॉज वेयर फ्रॉम इट इज कमिंग आउट इट इज ऑल्सो वेरी क्लियर इन दिस। बहुत डिटेल में अभी जा नहीं रही, तो अभी ब्रेन बहुत डिटेल में पढ़ेंगे तब हम देखेंगे कि ब्रेन के कौन से हिस्से से कौन सी निकल रही है, बट यू कैन सी कि एवरी नर्व इज कमिंग आउट फ्रॉम ब्रेन ओनली, है ना? सो ऑल्फैक्ट्री, ऑल्फैक्ट्री का कनेक्शन किसके संग में होगा? कहीं ना कहीं सूंघने के संग में होगा। ऑल्फैक्ट्री इज रिलेटेड टू नोज। ऑप्टिक इज रिलेटेड टू आईज। ऑप्टिक बोलते हैं ना, ऑप्टिक नर्व सूख गई, लेमैन की तरह से बोलते हैं ऑप्टिक नर्व की प्रॉब्लम आ गई, तो ऑप्टिक इज रिलेटेड टू आईज, है ना? ऑक्यूलोमोटर इज रिलेटेड टू ईयर्स, है ना? इसी तरीके से ट्राइजेमिनल, द नर्व विच इज कमिंग टू द जॉज, दैट इज ट्राइजेमिनल, 3 ब्रांचेस होकर आती है। फेशियल इज ऑल्सो कमिंग टू फेस, ग्लॉसोफेरिंजियम इज कमिंग टू टंग, इस तरीके से वेगस इज अ वेरी लॉन्ग नर्व विच इज गोइंग टू द स्टमक एंड डाउन। सो लाइक दिस यू हैव ऑल द 12 नर्व्स, 12 पेयर ऑफ नर्व्स विच आर कमिंग टू एक्चुअली कवरिंग द होल ऑफ द सेंस ऑर्गन्स एंड सम ऑफ इट आर गोइंग डाउन ऑल्सो, फॉर एग्जाम्पल वेगस नर्व। सो इतनी इंपॉर्टेंट नर्व जो है, जो ब्रेन से निकलने वाले नर्व है, उनके लिए अगर एक पॉइंट आपको लेना हो, सो यू हैव 1 पॉइंट, दैट इज ND4। इजंट इट ब्यूटीफुल? सो ND4 इज नॉट ओनली CMP, इट इज अ मास्टर पॉइंट फॉर ऑल द क्रेनियल नर्व्स। नाउ यू हैव टू ओपन योर बुक नंबर 3। बुक नंबर 3 खोलेंगे। बुक नंबर 3 में जहां आपके एनडी मेरिडियंस का चैप्टर है, there you have a list, okay? So I'll let me just take it out for you. I'll show in my book. My book is an old book, so in my book it is page number 41. You just check yours. NDK chapter ka sabse last page, there you have, ye dekhiye, page 38. Okay, so there you have कॉलम जहां पर आपका लिखा हुआ है कि कौन सी नर्व के संग में आपको कौन सा पॉइंट चूज करना है। ठीक है, सो समझ लीजिए किसी को ऑप्टिक नर्व की प्रॉब्लम है,
एम जस्ट गिविंग यू एन एग्जाम्पल, ऑप्टिक नर्व की प्रॉब्लम है. सो अगर ऑप्टिक नर्व की प्रॉब्लम है, यू टेल मी विच पॉइंट यू विल चूज टू ट्रीट दैट. पुट इट इन द चैट बॉक्स. गिव मी अ स्मॉल प्रोटोकॉल. और कुछ? और कुछ भी ध्यान नहीं आ रहा है? सी, अभी इस चैप्टर के नॉलेज से जो हमने सीखा है ना, उसे आप देखो तो ऑप्टिक नर्व के लिए आप पहली बात देखिए. ओके, स्टॉप राइटिंग इन द चैट बॉक्स, जस्ट लिसन टू मी. पहली बात क्या है? नर्व की प्रॉब्लम है. तो जैसे ही अगर मैं बोलूं कि नर्व की प्रॉब्लम है, विच पॉइंट यू आर श्योर टू चूज, पुट इट इन द चैट बॉक्स. कौन सा पॉइंट आपको लेना ही है? ND1B. ठीक है, ND1B तो लेंगे. उसके बाद आपको पता है कि दिस इज ऑप्टिक नर्व. सी, डिविजन करते हुए चलो, सबसे पहले न्यूरो प्रॉब्लम है, ND1B फॉर श्योर. उसके बाद आपने देखा कि देर इज ऑप्टिक नर्व की प्रॉब्लम. सो ऑप्टिक नर्व इज अपर पार्ट का. सो अपर पार्ट के लिए आप कौन सा लोगे? ND4. वेरी गुड. नाउ अलोंग विद ND4 इट इज रिटन फॉर ऑप्टिक नर्व विच पॉइंट यू हैव टू चूज. इट इज रिटन ट्रीट GB11. सो GB11 फॉर श्योर यू हैव टू चूज. एंड GB11 मीन्स गॉलब्लैडर 1-1 अकॉर्डिंग टू EAB. सो देर आर 3 पॉइंट्स आपको मिली गए. इसके अलावा आप अपने नॉलेज से और जो भी पॉइंट्स आपको लगता है कि इससे रिलेटेड है, दोज पॉइंट्स यू कैन चूज. बट 3 पॉइंट्स आपको बहुत इजीली समझ में आ गए, इजंट इट? So it becomes very easy if you understand what you are doing. So ND1B, ND4 and gallbladder 1-1. Clear? ठीक है, सबको समझ में आई ये बात? क्लियर हुई? सो दिस चार्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट चार्ट. क्रेनियल नर्व का जो चार्ट है ना, इसे अपने पास संभाल कर रखेंगे. मार्केट इंपॉर्टेंट. इंपॉर्टेंट मीन्स नॉट फ्रॉम द परस्पेक्टिव ऑफ एग्जामिनेशन, बट फ्रॉम अंडरस्टैंडिंग पॉइंट ऑफ व्यू इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, सो ये बातें जो थी ना, ये इंपॉर्टेंट थी. अलोंग विद दिस यू शुड ऑल्सो रिमेम्बर अ फ्यू अदर पॉइंट्स रिलेटेड टू एनडी की मेरिडियन, एंड दैट इज फॉर सम क्रॉनिक प्रॉब्लम्स. फॉर एग्जाम्पल पैरालिसिस, किसी को पैरालिसिस हो गया, या एपिलेप्सी है, पोलियो है, या कोई भी ब्रेन डिसऑर्डर है, एनी ब्रेन डिसऑर्डर. तो अगर इन सबको भी अगर मैं हटा दूं, अगर सिर्फ मैं लिखूं ब्रेन डिसऑर्डर, स्पाइन का नहीं बोल रही हूं, नर्व का नहीं बोल रही हूं, ब्रेन डिसऑर्डर. आपको पता है ब्रेन की प्रॉब्लम है. तो ब्रेन डिसऑर्डर के लिए आप कौन सा पॉइंट चूज करोगे? तो ये फिक्स्ड है. कौन सा पॉइंट चूज करना है? ND3, 3A, and 4. याद रह सकता है ना? इतना याद रख सकते हैं. ब्रेन की कुछ भी प्रॉब्लम होगी तो हमें ND3, 3A, 4 फॉर श्योर चूज करना है. अब कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है, कुछ भी, एन नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स हो सकती है ना. ब्रेन से रिलेटेड तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है. इसी में आपको अपना प्रोब रखेंगे, जब भी डॉक्टर वॉल की क्लास करेंगे अटेंड, तो अपना प्रोब पास में रखेंगे, सो दैट यू अंडरस्टैंड हाउ टू लोकेट अ सर्टेन पॉइंट. ठीक है, नाउ सी द लोकेशन ऑफ दीज पॉइंट्स. हाउ मेनी पॉइंट्स आर देयर इन एनडी की मेरिडियन? टोटल हाउ मेनी पॉइंट्स आर देयर? 8. ठीक है, नाउ व्हाट आर दीज 8 पॉइंट्स? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ये 8 हो गए ना. सो ये 8 पॉइंट्स ही है, बस इतने ही है. So, कहां तक आएंगे? एनडी के जो पॉइंट्स हैं वो आपके यहां तक का एरिया में सारे कवर हो गए. यानी आपके रिस्ट के को क्रॉस नहीं कर रहे, रिस्ट के ऊपर ही, फिंगर से रिस्ट तक. कहां पर है? विच साइड यू हैव एनडी के पॉइंट्स? यू हैव ऑन दी इनर साइड. ठीक है, दिस साइड इज व्हाट? रेडियस. दिस साइड इज व्हाट? अल्ना. दिस बोन इज अल्ना. This bone is
रेडियस, अंगूठे की तरफ क्या है, रेडियस की बोन होती है, और छोटी उंगली की साइड कौन सी है, अल्नर बोन है. सो अगर इंडेक्स फिंगर में देखिए एंड यू हैव टू मेंशन दिस साइड, देन विच साइड यू विल से, दिस इज द अल्नर साइड, दिस साइड इज रेडियल साइड, दिस साइड इज रेडियल साइड, दिस साइड इज अल्नर साइड. सो अल्नर साइड पर, फिंगर के अल्नर साइड पर यू हैव एनडी के पॉइंट्स. नाउ हाउ टू लोकेट दीज पॉइंट्स, फर्स्ट लोकेट एनडी का सीएमपी. यस, टुवर्ड्स द मिडिल फिंगर तो डेफिनेटली यू कैन मेंशन, लेकिन थोड़ा सा सीख रहे हैं ना, सो न्यू टर्मिनोलॉजीज एंड साइंटिफिक एंड मेडिकल टर्मिनोलॉजीज को यूज करते हुए जब यूज करेंगे देन यू विल गिव परफेक्ट एक्सप्लेनेशन. सो एनडी का सीएमपी, एवरीवन मस्ट लोकेट एनडी का सीएमपी. आई वांट टू सी द लोकेशन ऑफ एनडी का सीएमपी. एनडी सीएमपी, देयर आर थ्री सीएमपीज, एनडी 1B, लोकेट एनडी 1B. ब्रिंग योर फिंगर क्लोज टू द कैमरा. यस, करेक्ट. सो दिस इज एनडी का 1B. नाउ आई टेल यू वन मोर पॉइंट व्हिच is very important and many people locate it, they don't locate it correctly, and that is ND1. Locate ND1. So when you're locating ND1, see there is a groove. Just place your probe or whatever blunt object you have, you just place it on the joint and you move the object close to the towards the nail on the yin yang border. So if you just bring it here, you will see it falls into a groove. It is falling into a groove. So this groove ka point is ND1. ठीक है ना? So ND1 अगर पता चल गया, ND का CMP आपको पता चल गया, है ना? ND का 2 number point. How will you locate 2 number point? Actually, with probe it is very difficult to locate. So how should you find out? You should use your finger to locate this point. See, when I'm pressing it with my fingertip. I'm not pressing it like this. I'm pressing it like this with the tip of the finger. So nail should be small. Nails rakhne hai aur point bhi dene hai, so it's very challenging task. So nails hamesha chote hone chahiye. So you just press it here and find out a groove. कोई ऑब्जेक्ट से प्रेस करने से आप उस पॉइंट को लोकेट नहीं कर पाओगे. सो प्रेस इट विद फिंगर एंड फाइंड आउट अ ग्रूव एंड यू विल फाइंड पेन आल्सो. एट टाइम्स जो पेन है वो बहुत हल्का एंड सूदिंग पेन होता है, बहुत बार वही पेन जो है वो बहुत पेनफुल होता है. दैट पॉइंट इज पेनफुल एंड एट टाइम, सी इफ यू प्रेस इट लाइक दिस ना, यू विल नेवर गेट इट. सी हाउ आई एम डूइंग इट, आई एम होल्डिंग माई फिंगर and then pressing it. See, I'm holding and pressing. So don't find out the point like this. There's no pressure only. कोई बेहोश हो गया, governing vessel 26 point दे रहे हैं. If you press it like this, it will not work because there's no support. So hold the head and press. Similarly, when you hold the finger and then press, there's a support on the finger and then you are pressing. That is why at times people say कि आप जब पॉइंट देते हो तब तो बहुत दर्द होता है, हम पॉइंट देते हैं तो हमें दर्द नहीं होता है. क्यों? बिकॉज आप बड़े प्यार से उसे प्रेशर देकर फाइंड आउट करते हो. पॉइंट को प्यार तो करना है लेकिन दर्द फाइंड आउट करना है वहां पर. इसका मतलब ये नहीं है सामने वाले पर टॉर्चर कर देना. अगर टॉर्चर कर दोगे तो वो एक ही बार रहेगा, दूसरे बार वो भाग जाएगा वहां से. वो बोलेगा यहाँ इतना दर्द कर रहे हो, मेरी प्रॉब्लम में भूल गए, है ना. सो प्रेशर कैसे देना है, ऐसे प्रेशर देते हुए उसके फेशियल एक्सप्रेशन को देखना है. जब फेशियल एक्सप्रेशन ऐसे होने लग जाए ना, दैट मीन्स दैट इज द एक्यूरेट पॉइंट. आउच करके चिल्लाने लग जाए, दैट मीन्स आप टॉर्चर कर रहे हो, नहीं देना है. ये बहुत बड़ी मिथ है कि जितना दर्द करेंगे उतना ही जल्दी ठीक होगा, ऐसे नहीं करना है. सो व्हेनेवर यू आर गिविंग प्रेशर इट शुड बी जेंटल, स्टिल द पॉइंट शुड बी पिन पॉइंटेड सो दैट योर फिंगर और द पॉइंट इज एग्जैक्टली ऑन द लोकेशन. ठीक है, सो दिस इज ND2. How to apply a point here? If you are applying methi seed, it will not work here. So you should apply dry pea seed or a magnet. We all magnet use करेंगे या फिर हम dry pea seed use करेंगे. If you are applying a dry pea seed here, so at times what people do, they place a seed here and tape. ऐसे काम नहीं करेगा. It will not stay here like this. So how to apply a tape?
When you are applying a tape, the tape should be like this. Okay? This, like this. That means the tape will go here. Then only it will stay. Use half inchy tape, not 1 inchy tape. These are very small points, very, very easy looking points, but very, very important, because the person has to keep the point for 10, 12 hours. If your strip is not good, if your the way you are applying the strip is not correct, then it will not stay for more than 1, 2 hours. And the patient won't be comfortable at all. So these are very small points, but very simple points, but very, very important points. So the strip should be like this, little in front and at the back. Now find out ND3, 3A and 4. How to locate ND3, 3A and 4. These three points are also very important points. So when you're finding out ND3A, for example, before finding out ND3A, you should always find out ND3 and 4 first. Because if you find out ND3 and if you find out ND4, the center point of that is ND3, isn't it? Now, what is important here? When you're finding out ND3, again, use your fingertip. Don't use a probe. Yeh main practical experience se bata rahi hu, because agar probe se find out karenge na, the area will become very tender. वहां पर स्वेलिंग भी हो सकती है और वहां पर रेडनेस के संग में वहां एरिया बहुत पेनफुल हो जाएगा पेशेंट के लिए. सो विद योर फिंगर फाइंड आउट द पेनफुल पॉइंट. नाउ व्हेन यू आर फाइंडिंग आउट द पेनफुल पॉइंट, यू विल बी एबल टू फील द बोन, है ना, बोन फील कर पाएंगे एंड यू विल बी एबल टू फील द ग्रूव ऑल्सो. सो द पॉइंट इज नॉट ऑन द बोन, इट इज नॉट द एलिवेटेड पार्ट, इट इज इन द ग्रूव. सो वेर एवर द ग्रूव इज, देखिए आप अपनी उंगली से जब फाइंड आउट कर रहे हैं तो आपको बहुत क्लियरली वो ग्रूव समझ में आएगा. सो वेर एवर द ग्रूव इज, सो दिस इज अ ग्रूव हियर, आई कैन फील दैट देयर इज अ ग्रूव हियर. नाउ सी द लोकेशन ऑफ माई फिंगर ऑल्सो, वेन आई एम प्लेसिंग द फिंगर, माई फिंगर इज टूवर्ड्स द इंडेक्स फिंगर. सी आई एम प्रेसिंग इट टूवर्ड्स द इंडेक्स फिंगर. इफ आई एम प्रेसिंग इट टूवर्ड्स द मिडिल फिंगर, माई फिंगर विल गो लाइक दिस, है ना. लेकिन मेरी फिंगर कैसे जा रही है, इट इज ऑन दिस बोन बिकॉज द पॉइंट इज हियर. क्योंकि जब आप ग्रूव पर उंगली डालोगे ना तो फिंगर तो ग्रूव में चली जाएगी, आपका ग्रूव पर पॉइंट आ जाएगा, लेकिन ग्रूव में पॉइंट नहीं है, द पॉइंट इज ऑन द बोन. सो प्रेस इट टूवर्ड्स द इंडेक्स फिंगर एंड यू विल फाइंड ND3. सिमिलरली गो डीप इन टू द ग्रूव, गो स्ट्रेट इन टू द ग्रूव एंड द एंड पॉइंट Where the groove is ending. देखिए ऐसे करते हुए जाइए, जहां पर आपको लगे ग्रूव एंड हो गया, थोड़ा सा प्रेशर डीप होगा. सो जहां पर ग्रूव एंड हो गया, दिस इज योर ND4. क्लियर, ND4 सबको समझ में आया. ND4 और ND3, दिस इज ND3, इसका सेंटर पॉइंट क्या हो जाएगा, ND3. ठीक है, ND3, 3A, 4, समझ में आई सबको बात. अब बात आई कि अगर किसी को न्यूरो प्रॉब्लम है, न्यूरो प्रॉब्लम इन द सेंस ब्रेन रिलेटेड कोई नर्व डिसऑर्डर है, कुछ भी ब्रेन का डिसऑर्डर है, देन आपको क्या करना है, आप एक काम करना, आप सिंपल है, एक मटर की 1 इंच की टेप लेना, 1 इंच की टेप में 3 ड्राई पीस रखना विद लिटिल गैप एंड प्लेस इट हियर. प्लेस इट ऑन दी ND3, 3A, 4, ये 3 पॉइंट पर रख देना और रख के उसको प्रेशर देना, वहां पर प्रेशर देंगे. ठीक है, इफ यू गिव प्रेशर ऑन दीज 3 पॉइंट्स, इट विल डायरेक्टली टच ND3, 3A, 4 एंड टीच द पेशेंट. जो भी पेशेंट है उसको बता दो एंड गिव द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू द पेशेंट ओनली, या पेशेंट के फैमिली मेंबर को, कि यहाँ पर ये स्ट्रिप विद 3 ड्राई पीस ऑफ लिटिल गैप, कितना गैप होगा, ऑलमोस्ट देखिए 1 सेंटीमीटर गैप छोड़ दीजिए और ये 3 सीड बस यहाँ लगाने, है ना. एक एनडी का 1B दे दीजिए प्लस ये 3 पॉइंट यहाँ दे दीजिए और ये दोनों हाथों में बायलेटरल करने चाहिए. सो दिस विल हेल्प द पेशेंट अलॉट. जो भी ट्रीटमेंट चल रहा है, जो भी करना है, कभी भी पेशेंट को ये नहीं बोलना चाहिए कि आप ट्रीटमेंट बंद कर दीजिए, मैं आपको ठीक कर दूंगा या कर दूंगी.
नो वॉट एवर द ट्रीटमेंट इज गोइंग ऑन, जो भी वो पेशेंट ट्रीटमेंट ले रहा है वो चलता रहे, प्लस अलॉन्ग विद दैट द पेशेंट शुड कंटिन्यू विद दीज पॉइंट बिकॉज इट विल हेल्प द पेशेंट. अल्जाइमर है, डिमेंशिया है, पैरालिसिस है, एपिलेप्सी है, सेरिब्रल अटैक है, जो भी है, जो भी प्रॉब्लम है, ये पॉइंट्स, चार पॉइंट भी अगर आपने बता दिए तो ये पॉइंट्स बहुत हेल्प करेंगे पेशेंट को, ठीक है ना. तो ये बहुत सिंपल एक टॉपिक था, एनडी का टॉपिक, विच कैन हेल्प एनी पेशेंट इन ऑल दी न्यूरो प्रॉब्लम्स. यस, आई कैन सी समवन अप्लाइंग द पॉइंट. ब्रिंग इट क्लोजर टू द कैमरा. सो आई जस्ट मधुलिका जी. सी द लोकेशन. यू कैन सी देर आर थ्री सीड्स इन अ लाइन, और अगर आप उसके ऊपर प्रेशर दोगे, एंड इफ यू टेल द पेशेंट कि इसके ऊपर आप प्रेशर देते रहना, उसके ऊपर थोड़ा सा प्रेशर, इस तरीके से गिव प्रेशर ऑन ईच ऑफ द सीड, जितना सहन हो सके उतना प्रेशर आपको सिर्फ देना है. सो दिस विल एक्चुअली स्टिम्युलेट एनडी थ्री, थ्री ए एंड फोर, ऑल द थ्री पॉइंट्स टूगेदर, ठीक है ना, क्लियर है. सो दिस इज अबाउट एनडी मेरिडियन. आई थिंक वी शुड स्टॉप हियर ओनली बिकॉज द नेक्स्ट मेरिडियन विल टेक मिनिमम 45 मिनट्स.